Today we are family of 500 plus subscribers. Welcome back to Pam's Kitchen, and this is Promila Verma. Today we are family of 500 plus subscribers. और ये पॉसिबल हो पाया आप सबकी सपोर्ट और लव के कारण. So guys, thank you so much for showing such a lovely response. Truly grateful. तो इस सेलिब्रेशन के लिए कुछ मीठा हो जाए आप सबके लिए. यस, मीठा तो बनता ही है. जैसे कि आप सब जानते हो कि विंटर सीजन स्टार्ट हो चुका है और इस चेंज ऑफ वेदर में जो है कोल्ड कफ ये कॉमन प्रॉब्लम है. बट यू नो कि हमारी इंडियन किचन्स में ऐसी ढेरों रेसिपीज हैं जो कि हम कोई भी फिजिकल कोई भी हेल्थ इश्यू हो तो हम उसको क्योर कर सकते हैं. तो उन्हीं रेसिपीज में से मैं आज आपके लिए एक लेकर आ रही हूँ रेसिपी जो मेरे दिल के बहुत करीब है. और वैसे भी आपको पता है कि आई एम वेरी मच फॉन्ड ऑफ हेल्दी रेसिपीज. और मेरे आने वाले कुछ वीडियोस में आप देखेंगे हेल्दी रेसिपीज और वेट लॉस रेसिपीज. तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जाएं, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन प्रेस करें ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो तो आपको डायरेक्ट नोटिफिकेशन मिले. और जिन्होंने सब्सक्राइब कर दिया उनके लिए थैंक यू वंस अगेन. तो आइए आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ हमारी बेसन और खसखस का हलवा जो कि बहुत ही यूजफुल है हमारे कोल्ड कफ के लिए. कुछ भी आपकी कॉमन कोल्ड कफ की प्रॉब्लम है तो आप ये बनाइए, बच्चों को खिलाइए, बड़ों को खिलाइए, सब एज ग्रुप्स के लिए ये बहुत ही फायदेमंद है. तो बनाते हैं अपना बेसन और खसखस का हलवा. बेसन और खसखस का हलवा बनाने के लिए एक कढ़ाई में मैं ले रही हूँ 2 बड़े चम्मच देसी घी के और इसमें मैं डाल रही हूँ एक कटोरी बेसन की. तो 2 बड़े चम्मच देसी घी के और 1 कटोरी बेसन डाल के इसको मैं बिल्कुल कम गैस पे जो है इसको ब्राउन कर रही हूँ. तो स्लो गैस पे स्लो फ्लेम पे रखते हुए हम इसको धीरे धीरे इसको चलाते हुए ताकि ये नीचे भी नहीं लगना चाहिए. और क्योंकि बेसन बहुत जल्दी ब्राउन भी हो जाता है तो इसलिए हमें अपने फ्लेम को थोड़ा कम ही रखना चाहिए. तो यहाँ पर मुझे थोड़ा सा घी कम लग रहा है तो 1 चम्मच मैंने घी और डाला. तो अब बिल्कुल ठीक है घी इसमें. तो घबराइए नहीं, देसी घी आपके लिए वैसे भी बहुत अच्छा होता है. तो इस तरह से हम बेसन को ब्राउन करेंगे इस घी के अंदर. और ये देखिए ये धीरे धीरे स्लो गैस पे ही रखना क्योंकि तेज गैस करेंगे तो थोड़ा जलने का डर रहता है. तो ये बेसन अपना कलर चेंज कर रहा है धीरे धीरे, ये देखिए. तो अब इस पॉइंट पे हम इसमें ऐड कर सकते हैं हमारी अपनी खसखस. तो मैं 2 टीस्पून जो है खसखस के ऐड कर रही हूँ. खसखस बहुत ही अच्छी होती है हमारे सर्कुलेटरी और नर्वस सिस्टम के लिए. और 3 से 4 मैं यहाँ पे क्लोव्स तोड़ करके उसके फ्लेवर रिलीज कर दें ताकि. तो ये 3 से 4 क्लोव्स मैं ऐड कर रही हूँ. तो आप सोच रहे होंगे क्लोव्स किस लिए. क्लोव्स भी हमारे कोल्ड और कफ और रेस्पिरेटरी सिस्टम में बहुत यूजफुल हैं. तो ये इस तरह से थोड़ा सा ब्राउन करते ही अब मैं इसमें डाल रही हूँ 2 कटोरी दूध की. बॉइल्ड दूध है ये रूम टेम्परेचर पे. तो ये मैंने 2 कटोरी दूध डाला है. इसमें बेसन को धीरे धीरे हम मिक्स कर देंगे ताकि कोई लम्प्स ना बने इसके अंदर.
तो थोड़ा सा टाइम लगता है इसको, लेकिन ये बिल्कुल मिक्स हो जाता है। और 1 कटोरी मैंने इसमें पानी की डाली है। हाँ जी, 2 कटोरी दूध की और 1 कटोरी पानी की। तो ये हमारा रेशो रहेगा 1:3। तो अब हम इसको जो है बेसन को इसमें सारे लिक्विड में मिक्स करेंगे अच्छे से। टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, जो थोड़े बहुत लम्प्स होते हैं उसको प्रेस करते रहें और वो बिल्कुल आपका एक मिक्स हो जाएगा और कुछ भी ऐसे नहीं लगेगा, लम्प्स वगैरह आपको लगेंगे। तो इसको हम धीरे धीरे चलाते रहेंगे और साइड से जो भी कढ़ाई में लग जाता है उसको भी उतारते रहें। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधी कटोरी देसी खांड की। शुगर आप कोई भी यूज़ करते हैं आप वो ऐड करें। तो कम ज़्यादा आप टेस्ट करके अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, बट मैं 1 कटोरी बेसन में मैं आधी कटोरी जो है शुगर की ऐड कर रही हूँ। तो शुगर डालने के बाद थोड़ा लिक्विड ही हो जाता है, सो डोंट वरी, आप इसको चलाएं थोड़ा सा। और हार्डली 5 और 6 मिनट लगते हैं इस हलवे को बनने में। और थोड़े से आमंड्स एंड रेजिन, इसको एक नटी फ्लेवर देने के लिए। तो ये थोड़ा सा फ्लोई टेक्सचर का ही रखना चाहिए। और क्योंकि ये हम कोल्ड कफ के लिए बना रहे हैं तो इसलिए इसको ज़्यादा हार्ड करने की और ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि कढ़ाई छोड़ रहा है या नहीं छोड़ रहा है। तो ये हमारा ऑलमोस्ट रेडी है। तो इसमें ये देखिए इस तरह का एक टेक्सचर इसमें निकल के आता है। तो ये टेक्सचर ऑलमोस्ट ठीक है, ये कंसिस्टेंसी ठीक है। तो इस तरह से हमारा बेसन और खसखस का हलवा बनकर रेडी है। जितना देखने में खूबसूरत है, खाने में भी उतना ही टेस्टी है। और ये है मेरे YouTube फैमिली के लिए, मुंह मीठा करवाने के लिए, उनके लिए बेसन और खसखस का हलवा। तो आप भी ज़रूर बनाएं अपने घर पे और इसको ट्राई करें। बच्चे बड़े सबके लिए ये बहुत यूज़फुल है। तो ये देखिए, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है, खसखस और लौंग को भी आप स्किप नहीं करें। लौंग के भी बहुत बेनिफिट्स हैं, हेल्थ बेनिफिट्स हैं। तो प्लीज़ गाइस, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और फिर मिलते हैं अपनी एक नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Until then, keep showing your love to Pam's Kitchen. Thank you and bye-bye.